जो देख रहे कि हालात पंजाब के बने ने किवें गुंडागर्दी फरौतियां गैंगस्टर सिस्टम जो पंजाब के साल के बहुत ज़्यादा वध गया और जो कुछ इन्होंने वादे किए थे जो कोई वादे किए थे वो एक भी वादा कोई पूरा नहीं होया। जिहड़ा गैंगस्टर उत्थे उन्हां दी जेल दे विच प्रेस को हो रही दूजी इंटरव्यू हो रही है इदां दा मौलता सी जिंदगी भर च नहीं वेख्या अज तक। सूबे की मान सरकार नूं सत्ता च आए हुए एक साल का समा हो चुका है जिस नूं लैके सरकार वालों दावे किए जा रहे हैं कि इस एक साल च उन्हां वालों बेमिसाल काम किए गए हैं जबकि विरोधी पार्टियां लगातार सरकार से हमलावर ने जिस नूं लैके फिरोजपुर के डीसी दफ्तर के बाहर श्रोमणी अकाली दल के वालों रोस प्रदर्शन किया गया। इस दौरान अकाली दल के आगुआं की पुलिस के नाल तलखी भी देखने मिली। असल गल है कि जज पार्टी धरना ला रही तो दर्द होने लग गई पार्टी पार्टी मतलब है हद हो गई इस संबंधी श्रोमणी अकाली दल के आगू का कहना है कि पंजाब की कानून व्यवस्था रब बस रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार खिलाफ प्रदर्शन करने के लिए वो आए थे पर इतने पुलिस आम आदमी पार्टी की भाषा बोल रही है तो सरकार की भाषा बोल के धरना देने तो रोक रहे हैं। ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਔਰ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸੂਚਨਾ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਕਮੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਅੱਜ ਤਕਰੀਬਨ ਇੱਕ ਸਾਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਜੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਣੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਫਰੋਤੀਆਂ ਗੈਂਗਸਟਰ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਫੇਲੀਅਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਤਲ ਹੋਏ ਨੇ ਚਾਹੇ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲਾ ਲਓ ਨੰਗਲ ਅੰਬੀਆਂ ਦਾ ਲਾ ਲਓ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਕਤਲ ਹੋਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿਵਸਥਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬੜੀ ਮਾੜੀ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਸੀਗਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇੱਥੇ ਧਰਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ? ਪੁਲਿਸ ਕਾਫੀ ਰੋਕ ਟੋਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਬਹਿਸ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਐਸਪੀ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਚਲੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰੋ। ਪਰ ਮੈਂ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਥੇ DSP ਸੀ ਜੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸਿਵਲ 'ਚ SHO ਅਤੇ ਇੱਕ OC ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਰਦੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਸੀ ਨਾ ਨਾਮ ਪੜ੍ਹ ਸਕਿਆ ਪਰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਉਹ ਐਂ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਆਪ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਧਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਹ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰਚਿਆਂ ਦਾ ਡਰਾਵਾ ਸਾਨੂੰ ਪਰਚਿਆਂ ਦਾ ਡਰਾਵਾ ਨਾ ਦੇਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੰਨੇ ਪਰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸਿਆਸੀ ਪਰਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰ ਲਓਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਪਰ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਜਦ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਪੈਰੋਕਾਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਬਣ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਬਕਾ ਅਕਾਲੀ ਵਿਧਾਇਕ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਿੰਦੂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਇਆ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਦੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿਵਸਥਾ ਦਾ ਵੀ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਸਾਬਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਕੱਟੇ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਸ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਵੀ ਆਮ ਵਿਕ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਧਰਨਾ ਲੱਗਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਅੱਜ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿਵਸਥਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ
जो कोई वादे किए सी वो एक भी वादा कोई पूरा नहीं होया। बीबिया वास्ते 1000 रुपया महीना कहा वो भी नहीं पूरा होया। 2500 रुपया पेंशन की गल की थी। और सब तो वड्डी गल है कि सरदार प्रकाश सिंह बादल साहब की स्कीम चलाई हुई गरीबों वास्ते नीले कार्डा की, वो नीले कार्ड 30% 40% इन्होंने नीले कार्ड ही दे पंजाब दे विचों सारे कटते हैं। वो हला हला होई पई है, लाला लाला होई पई है। और गरीबों के मूँह के इन्होंने जी बुरकी खोई है, राशन खोया है। इसलिए कोई भी सरकार जी आम पार्टी वाली इन्होंने जो फरौतियाँ हरेक किसी बंद जिन्हें भी कोई रोटी खाता है उन्होंने फरौतियाँ के सुने आ रहे हैं कि इन्ने पैसे दे दो नहीं तो गोली मारी जाऊगी। लॉ एंड ऑर्डर का जो बुरा हाल है ये बहुत ही बुरा हाल है। फिरोजपुर के कानून व्यवस्था में तुम्हें पता ही है सारा कि शरेआम जरा कहते भी असं नशा बंद करा, शरेआम नशा जरा उवें ही चल रहा। सारा जो धक्केशाही चल रही है, जो परचे चलते पे है, जो एक साल के 600 तो उत्ते बंदा जरा पंजाब मर्डर होए है, ये सारी इन नाकामी जी साबित होती है आम पार्टी की। बहुत बुरा हाल है लॉ एंड ऑर्डर का। और किसी भी काम के कोई इस पार्टी जी बड़ी फेल हो चुकी है। इस मौके धरने पर बैठे हलका इंचार्ज रोहित बोरा का कहना है कि पंजाब गैंगस्टर का राज है, मूसेवाला के परिवार को हाले तक इंसाफ नहीं दिता गया। उन्होंने कहा कि सरकार सत्ता च आने तो पहला बड़िया बड़िया गल्ला करती सी कि 15 दिन सब कुछ सही कर दूंगी, पर इतने जेलों में गैंगस्टर के इंटरव्यू किए जा रहे हैं। अज असी जो रोस प्रदर्शन करने का कारण है साडा, अज पंजाब दे विच एक साल हो गया पूरा सरकार आई है। सरकार ने बड़े वड्डे वड्डे झूठ बोल के आपकी सरकार बना ली आम पार्टी की, जो कि एक भी वादा इदा का नहीं जिहड़ा पूरा किया होवे। उन्होंने चाहे तुसी सघन स्कीम लै लो, चाहे तुसी लाइट बारे लै लो, चाहे 1000 रुपया जिहड़ा लड़कियां दा सी उह लै लो, जिहड़ा हर कोर्ट नूं 1000 रुपया देने का वादा किया लै लो, वो देना तो की सी उल्टा इन्होंने खोना स्टार्ट करता। जेडे गरीबों के कार्ड बने से, जोड़ा आटा दाल भी मिलता सी वह भी कार्ड कटने स्टार्ट करते। असी इस सरकार बोली सरकार दसना चाहते हैं जी तुम झूठ बोल के सरकार बनाई, लोगों वादे करे और वादे पूरे करो। दिता इन्होंने की पंजाब इस वे गैंगस्टर का राज है, गैंगस्टर इन्ने ज़्यादा हो गए, दिन दिहाड़े कतल, दिन दिहाड़े खो, इन्ना कुछ हो रहा। मेरा ख्याल फिरोजपुर के जे कही ना आप एक ट्रक भरना डेली, एक ट्रक भरना असले का, एक ट्रक असले का भर सकते। कोई इन्हों कोई इन्हों का कंट्रोल नहीं, कोई कानून नहीं, कोई कानून व्यवस्था का बुरा हाल है। नशा लै लो तुम जेड़े जेड़े मर्जी जिते मर्जी जेड़े महल च बैठे उत्थे नशे मिल रहे हैं। ना नशा बंद होया, ना किसी तरह की इन्हों सहूलत दी गई। जेड़े भी इन्ने लोग बाहर जा रहे हैं, बच्चे घर के घर खाली हो रहे हैं, इन्होंने वादा किया बच्चा बाहर नहीं दान जा, जान देवे, इतने बच्चे इतने ही रहेंगे। हर बंदा इस वे पंजाब दहशत का माहौल है, सहमया पाया, हर बंदा दहशत के माहौल में जी रहा है। उस गूंगी से बोली सरकार को जगा वास्ते असी अजे धरना लाया ता जो उन्होंने अखा खोलिया जा सकन, उन्होंने कोई असर हो लोगों का की हाल, लोगों बारे ध्यान करो। देखो साल एक होया उदों तो कहिंदे सी इन्होंने वादा करे सी सानू 15 दिन ही बहुत है, 15 दिन दे दो, 15 दिन च नशा खत्म कर देंगे, एक महीने दे विच सारा कुछ खत्म कर देंगे। उल्टा की होया, जेड़े मूसेवाला जी की डैथ हुई उन्होंने माँ प्यो का दर्द नहीं किसी ने देखा अज तक, उन्होंने डैथ हुई। उल्टा जेड़ा गैंगस्टर उत्थे उन्होंने जेल दे विच प्रेस हो रही, दूजी इंटरव्यू हो रही हैं, इदा का माहौल तो असी जिंदगी भर च नहीं वेख्या अज तक। इदा की दहशत, इदा का माहौल क्यों आपदे आप बढ़ावा दे रहे, सारा कुछ गुंडागर्दी बढ़ावा दे रहे, होर कोई काम। जेकर जो है कि सरकार की साल भर की कारगुजारी तो नाखुश होकर अकाली दल के वलों प्रदर्शन किया जा रहा है, जिस दौरान पुलिस ते अकाली दल के आगुओं के विचकार बहसबाजी भी देखने को मिली, क्योंकि उन्हों का कहना है कि सरकार ने ना तो वादे पूरे किए हैं तो ना ही कानून व्यवस्था सही की है। फिरोजपुर तो परमजीत सिखाणा, पंजाबी लोक चैनल।